तो ये देख सकते हो यहाँ पर पानी आया था, ये देख सकते हो ये कंडीशन हो गई है सारे पानी की इस टाइम, ये देख सकते हो। और सारी जो फसलें थी इस तरह से तबाह हो चुकी हैं और इसमें इतनी गंदी स्मेल है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल है इसकी। इस तरह लग रहा है जिस तरह कि जो पानी हम खुद रखते भी है ना तो उसका पानी भी जो ख़राब हो जाता है उससे भी गंदी स्मेल है इसकी, क्योंकि इसके अंदर ये जो मकई है ये सारी ख़त्म हो चुकी है, इसके अंदर सड़ गई है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये हाल हो चुका है। ये सारे